रवि व्यस्त सड़क पर टहल रहा है, विचारों में खोया हुआ, जमीन पर उसकी प्रतीक्षा करने वाली खोज से अनजान। वह बटुआ उठाता है। उसकी आंखें अंदर के पैसे देखकर चौड़ी हो जाती हैं। उसके चेहरे पर एक नैतिक दुविधा अंकित है। नहीं, यह गलत है, मुझे इसे लौटाना होगा, रवि ने घोषणा की। उसकी आवाज प्रलोभन के खिलाफ दृढ़ थी। रवि घर आता है, हाथ में बटुआ लिए, इसे उसके सही मालिक को लौटाने के लिए तैयार। वॉलेट के मालिक भावुक हो गए। बेटा, तुम्हारी ईमानदारी ने मेरा दिल जीत लिया। चाचा जी, मैं आपका बहुत आभारी हूं, रवि ने उत्तर दिया। उसका हृदय कृतज्ञता से भरा हुआ था। रवि एक विस्तृत, आशावादी मुस्कान के साथ स्कूल की ओर चलता है। उसका दिल सीखने और एक उज्जवल भविष्य के सपनों से भरा हुआ है। सूर्य की रोशनी उसके चेहरे को गर्म करती है, क्योंकि वह आगे के रास्ते पर विचार करता है। उसकी आंखों में दृढ़ संकल्प चमकता है। सत्य कठिन लग सकता है, लेकिन इसका फल हमेशा अच्छा होता है, रवि कहते हैं। उनकी आवाज नए उद्देश्य से भरी हुई है।